दोस्तों ये टैंकर गुजरात से आया है। जब ये फील होता है दोस्तों, मैं आपको दिखाता हूँ। इसमें ये जब फील होता है तो अगर इसमें कोई भी खतरा होता है, जो ऊपर जो इसमें लाइटिंग लगी है, ये जो सायरन है, लाइटिंग नहीं है इसमें, जैसे कोई खतरा होता है, कोई लीक वगैरह होता है तो ऑटोमेटिक ये सायरन बज जाता है। उससे पता चल जाता है कि कोई लीक वगैरह है। और इसमें जो सारा सिस्टम दे रखा था, जो ये सारा प्रोसेस है दोस्तों, ये सारा प्रोसेस यहाँ दे रखा होता है कि कितना परसेंटेज इसमें आता है, कितना इसमें आता है। और ये सारे जो सिस्टम दे रखा है ये यहाँ दे रखा है भाई। और दोस्तों इसमें 25,000 टन एलएनजी आती है दोस्तों इस अंदर। 25,000 टन का मतलब है दोस्तों ये लाखों गाड़ियों की पूर्ति पूरी कर सकता है सीएनजी की।